पहली बार मोहब्बत की है, कुछ न समझ में आए। अरे मैडम कैसे खांस रही हैं, क्या दिक्कत है आपको? डॉक्टर साहब खांसी रुक नहीं रही है। आपने कुछ ठंडा तो नहीं खाया? बस आइसक्रीम खाई थी, वो भी दो। दो नहीं, खांसी के लिए 2 गुना सजा है ये। तो अब क्या करूं डॉक्टर साहब? अब आइसक्रीम छोड़ो, अच्छा। गुनगुना पानी पियो और हाँ। और पति पर चिल्लाओ, आवाज़ अपने आप खुल जाएगी। अरे डॉक्टर साहब पति पे चिल्लाऊं? हम्म। अरे डॉक्टर साहब पति पे क्यों चिल्लाऊंगी? वो तो भर्ता बना देंगे मेरा। आप अपना इलाज करिए डॉक्टर साहब, कोई सिरप उरप दीजिए। अच्छा अच्छा, सिरप मुंह में दूँ? मुंह में नहीं तो कहाँ देंगे? नहीं, सिरप तो मुंह में नहीं, मैं नहीं दूंगा, आप खुद ले लेना। आप जैसे पीछे से लेते हो सिरप से। उस दिन आई थी घर पे, आपके पति बोले हैं कि उनके पास इलाज करवाने जाओ, पीछे से सिरप देते हैं। पहले पीछे से नहीं, चेक करना पड़ेगा। पीछे से नीचे करना पड़ेगा। सांस लो बस। खांसी ज़्यादा बढ़ गया है, पेट तक आ गया है खांसी बीमार हो। फेफड़े में जलाना है? चलिए फेफड़ा भी सही हो जाएगा। खांसी तो है, चलो एक बड़ा इंजेक्शन लगा लो। कैसा रहेगा? अरे डॉक्टर साहब ये कौन सा इंजेक्शन है? मोटी सुई है। डंकल वाला? अरे डॉक्टर साहब ये तो डंकल इंजेक्शन लग रहा है बहुत बड़ा। चलिए लेट जाइए ओटी रूम में। मोटी इंजेक्शन लगेगी, ठीक है? चलो डॉक्टर साहब थोड़ा आराम से देना डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब अरे डॉक्टर साहब कितना जोर से अरे डॉक्टर साहब आ जाओ। कितना जोर से इंजेक्शन लगा रहा है। आ जाइए आ जाइए। ये है आपका सिरप। डॉक्टर साहब ये कौन सा सिरप है? खांसी की। अच्छा। और ये है दवाई, लो दवा खाओ, सिरप पियो। खांसी ठीक नहीं हुआ अभी। अच्छा। कल एक इंजेक्शन और लगेगा। अरे डॉक्टर साहब इंजेक्शन नहीं लगवाएंगे? नहीं लगवाना है? खांसी आराम नहीं होगा फिर इंजेक्शन लगवाना पड़ेगा, जाओ कल आना आराम से। इंजेक्शन से डर लग रहा है, बार बार इंजेक्शन ही बोल रहे हैं लगवाने के लिए। इंजेक्शन लगवाना पड़ेगा। चलिए ठीक है, चलते हैं। कल आना। ठीक है।